जुकाम वगैरह हो जाता है, नजला। प्रैक्टिकली जो हमने करके देखा, हम कोई डॉक्टर नहीं है, आयुर्वेदा पढ़ा है, पवित्र वेदों को पढ़ा है, करके देखा प्रैक्टिकली। एक जब आप नहाते हैं तो नहाते समय पानी को अंजलि में भरें, एक नाक का छिद्र बंद करके ऐसे थोड़ा सा ऊपर चढ़ाए नाक के, और फिर निकाल दें। फिर दूसरी साइड आप 5-4 बार इधर 5-4 बार इधर ऐसे करें, जोर से नहीं, प्रेशर से नहीं, पर करें, और फिर उंगली से चेक करेंगे तो आपका नाक बिल्कुल साफ आएगा। इसका मतलब आपने नाक का फिल्टर साफ कर लिया। ये हकीकत है। उसमें जो कण फंसे हुए हैं, ये भगवान ने ऐसे बाल नहीं बनाए। बच्चों, कहीं आप तो अंदर नोजल फंसा फंसा के साफ कर लेते हो। हम नहीं रोकते किसी को, चाहे कहीं तक ही साफ कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। पर राम जी ने ये फिल्टर बनाए हैं। धूल के कण, धुएं के कण, बैक्टीरिया टाइप, उनको भी ये बाल अंदर जाने से रोक लेते हैं। कुदरत ने कमाल किया राम जी ने। तो इस तरह से दोनों तरफ, इसे कहते देसी भाषा में बोलते पानी की नसवार। यूं पानी में भरा, ऐसे अंदर खींचा और फिर निकाल दिया उसी टाइम। कहीं ऊपर ना चढ़ा लेना, गड़बड़ हो जाए। थोड़ा सा खींचा और निकाला, इधर थोड़ा खींचा निकाला। शाम को भी ऐसा करके सो, सुबह नहाने के टाइम और शाम को वैसे थोड़ा गुनगुना पानी हो सर्दी में, और गर्मी में नॉर्मल पानी, जो नॉर्मल आपको, बहुत ठंडा नहीं लगाना, ठंडा पानी नहीं। तो इस तरह से नाक साफ रहेगा। काफी हद तक आपकी ये प्रॉब्लम कुछ हद तक ठीक होने लगेगी। सुबह जो अजमाई चीज हमने करके देखी, और बहुत सारे लोगों को, कच्ची हल्दी जो होती है उसका इतना सा पीस थोड़ा सा चबा चबा के खाओ। थोड़ा पानी ले सकते हो घूंट, और कुछ देर, आधा घंटा बाद कुछ खाओ। तो यही हमारे एक सज्जन थे जो कई दिनों से, अभी कुछ दिन की बात है, कई दिनों से सुरड़ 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 सुरड़, और वो कह रहा था गुरुजी मेरे तो दोनों नाक बंद हैं। पिछली बार हम आए थे तब भी उसका यही हाल था। तो हमने बोला था कच्ची हल्दी, तो शायद उसने सोचा ला गुरुजी ऐसे ही, अब कई सुनने वाले भी ऐसे सोच रहे होंगे। फिर उसने ली अभी 5-1 दिन पहले, और फिर उसका 4 दिन बाद मास्क उड़ गया और जुकाम भी उड़ गया। हमने क्या हाल है? कहता गुरुजी माफ करना, मैंने आपकी बात पहले क्यों नहीं मानी, 2.5 महीने परेशान रहा हूँ, आज 5-6 दिन हुए हैं और बिल्कुल फ्री हो गया हूँ, कोई जुकाम नहीं, कुछ नहीं।